Hey guys, this is Uma and you're watching Learn English with Uma Sharma. So guys, in this video we are going to know the sounds in our surroundings. जी हाँ, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे अराउंड हमारे सराउंडिंग्स में जितने भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनकी कुछ ना कुछ आवाज़ें होती हैं, तो हम उनको क्या कहते हैं। लाइक जैसे पत्तियाँ होती हैं, सूखी पत्तियाँ होती हैं, तो उसको हम हिंदी में कहते हैं पत्तियों की खड़खड़ाहट। या फिर शूज़ में से कोई आवाज़ आती है जैसे कि चरमराहट सी आवाज़ आती है, तो उस आवाज़ को हम क्या कहते हैं। या फिर दरवाजे में से भी कोई जब हम खोलते बंद करते हैं तो भी कोई आवाज़ आती है गाइज। तो इन आवाज़ों को हम इंग्लिश में कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू नो द वेरियस साउंड्स ऑफ द ऑब्जेक्ट्स। सो लेट्स स्टार्ट। थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स। थंडरिंग, थंडरिंग मीन्स गड़गड़ाहट। थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, बादलों की गड़गड़ाहट, यानी बादलों में से जो आवाज़ आती है उसको हम कहते हैं थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स या सिर्फ थंडरिंग। वी कैन से क्लाउड्स आर थंडरिंग, क्लाउड्स आर थंडरिंग। क्लिंकिंग ऑफ चेन्स, जंजीरों की झंझनाहट। जंजीरों में से जो आवाज़ें आती हैं उनको हम कहते हैं क्लिंकिंग, क्लिंकिंग ऑफ चेन्स। जिंगलिंग ऑफ कॉइन्स, यानी कि जो कॉइन्स होते हैं, सिक्के जिनको हम मुद्राएं भी बोलते हैं, उनकी खनखनाहट की जो आवाज़ होती है, तो जिंगलिंग ऑफ कॉइन्स या कॉइन्स आर जिंगलिंग। रस्टलिंग ऑफ लीव्स, सूखी पत्तियां होती हैं तो जब उनमें से काफ़ी खरखर की आवाज़ आती है, खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है, तो उसको हम बोलते हैं रस्टलिंग ऑफ लीव्स। पंखों की फड़फड़ाहट, फ्लैपिंग ऑफ विंग्स। पंखों की फड़फड़ाहट, यानी कि जब जो पक्षी होते हैं, बर्ड्स होते हैं, तो वो पंखों को फड़फड़ाते हैं तो उसमें जो साउंड्स निकलती है उसको हम कहते हैं फ्लैपिंग। फ्रेंड्स, ताली बजाने की जो आवाज़ होती है उसको वी ऑल नो, हम जानते ही हैं कि क्लैपिंग कहते हैं। साउंड ऑफ विंड या फिर इंजन की सीटी की आवाज़ भी होती है, उसको भी हम कहते हैं विस्लिंग। सीटी की आवाज़, उसको भी हम विस्लिंग ही कहते हैं। दरवाजे की खड़खड़ाहट या दरवाजे की चरमराहट, बैंगिंग, बैंगिंग ऑफ डोर्स, बैंगिंग ऑफ डोर। नेक्स्ट है, जब बारिश होती है तो उसकी जो बूंदें होती हैं उसमें से पट पट या टप टप की आवाज़ जो आती है उसको हम बोलते हैं पैटरिंग, पैटरिंग साउंड्स। तो रेन ड्रॉप साउंड, दैट इज़ पैटरिंग। शूज़ में से आवाज़ आती है, जैसे कि कभी कभी शूज़ में से भी कोई आवाज़ आती है तो उसको हम कहते हैं क्रीकिंग, क्रीकिंग साउंड। घोड़े के पैरों की आवाज़, जनरली हम बोलते हैं कि घोड़े की टाप सुनाई देती है तो उसको पैरों की आवाज़ ही बोलते हैं, दैट इज़ क्लैटर। घोड़े के पैरों की आवाज़ क्लैटर। ऑर्नामेंट साउंड, ऑर्नामेंट से भी कभी कभी घनघनाहट सी आती है तो उसको हम कहते हैं टिंकल, टू टिंकल। चाबियों का गुच्छा जो होता है, यानी कि की बंच, उसमें से भी आवाज़ आती है तो उसमें से आने वाली आवाज़ को भी हम जिंगल ही कहते हैं, जिंगलिंग। डोर बेल या बेल की साउंड को भी जिंगल ही कहते हैं। कभी कभी ज़्यादा हवा चलने पर विंडो का डोर भी आवाज़ करता है या मूवमेंट करता है तो उसमें से भी आवाज़ जो आती है उसको हम कहते हैं रैटल, टू रैटल। बॉम्ब होता है जो, तो उसको कभी कभी आप कोई भी जब फेंकता है तो उसमें से एक धमाका होता है, उस धमाके की आवाज़ को हम कहते हैं बैंग। तो बॉम्ब से आने वाली आवाज़ टू बैंग। फ्रेंड्स, कोई हैवी ऑब्जेक्ट जब कहीं गिरता है, कोई भी हैवी ऑब्जेक्ट कहीं गिरता है तो उसकी जो आवाज़ आती है उसको हम कहते हैं टू थर्ड, टू थर्ड, THUD, थर्ड। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ वर्ड्स जो कि हमारे सराउंडिंग्स में डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट से आने वाली वेरियस साउंड्स को एक्सप्रेस करते हैं। इन वर्ड्स की अपनी डेली इंग्लिश रूटीन में प्रैक्टिस कीजिए, इनको अपने वोकैबलरी में शामिल कीजिए और अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कीजिए। ये वीडियो आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।